सर क्या बना रहे हैं? बनाना शेक बना रहे हैं। कैसे बनता है ये? इसमें केले डलते हैं और दूध डलता है, चीनी डलती है, आइसक्रीम डलती है और ड्राई फ्रूट डलता है। ड्राई फ्रूट कितने का होता है सर ये गिलास? ये 50 रुपये का एक गिलास बड़े वाला। ये भैया ये आपका 4 मिनट पहले सोडा है। पर आता ना हटाओ हटाओ। छुट्टी तो दे गए बड़े पैमाने पर और भी करवा दिए। और कौन कौन सा जूस बनाते हैं सर? और सभी तरह के जूस मिलते हैं। ये फ्रूट के शेक मिलते हैं सारे। कौन कौन सा? आइसक्रीम शेक, खजूर शेक, और पाइनएप्पल शेक, मैंगो शेक, बनाना शेक, आइसक्रीम के जितने शेक हैं, वनीला, स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल। तो आपकी ये पहली दुकान है सर या पहले भी कहीं? नहीं, पहले भी मेरी दुकान है जी, प्रीतमपुरा में है दुकान पहले भी। किस नाम से आपकी ब्रांच? दिल्ली जूस के नाम से है वहाँ पे प्रीतमपुरा में। कितनी दुकानें हैं आपकी? 3 दुकानें हैं जी। काम ठीक है? हाँ जी ठीक है जी, ईमानदार हो, बिल्कुल अच्छी ईमानदार। सेवा करते हो। बिल्कुल। आप राधा स्वामी हो क्या? हाँ जी। ये मैंने ये बाबा जी की फ़ोटो देखी है। तस्वीर के खिलाफ उसका वकील रो आखिरी पर चौका लगा कर तो ये दुकान सर आपकी तीसरी है? हाँ जी, ये तीसरी दुकान है। तो बाकी काम ठीक है सब जगह? बाकी सब जगह ठीक है जी। सर क्या नाम है आपका? संजीव वर्मा। संजीव जी, ये जो मैंगो शेक है ये पूरा साल तो आता नहीं है, तो आप पूरा साल मैंगो कहाँ से अरेंज करते हैं? सर हम मैंगो शेक सीजन में ही बेचते हैं। हाँ जी, जैसे हाँ जी। विंटर आ जाएगी तो वेजिटेबल जूस शुरू हो जाएगा, मैंगो शेक बंद हो जाएगा। बंद हो जाएगी। तो और फिर बाकी जो पूरा साल जो कौन सा मतलब फ्रूट है जो पूरा साल चलता है? बाकी सारे फ्रूट जो है मौसमी, पाइनएप्पल, अनार और संतरा, ये 12 महीने ये 12 महीने। इनका जूस 12 महीने बेचते हैं। मतलब सिर्फ मैंगो है जो पूरा साल नहीं चलता? सिर्फ मैंगो है जो पूरा साल नहीं चलता, और वेजिटेबल जूस है सिर्फ सर्दियों में मिलता है। वेजिटेबल कौन सा? गाजर, चुकंदर, टमाटर, अदरक का, तो ये सर्दियों में मिलता है। ये सर्दियों में मिलेगा। मैंगो शेक बंद हो जाएगा, वो चालू है। ठीक है।